सोहेल जी आपके फरमाइश पर एक प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को भी किसी ने नाम का रिंगटोन या शायरी बनवाना है तो नाम लिखे कमेंट करें। तो चलिए सुनाते हैं इस प्यारा सा रिंगटोन को। सोहेल जी आपका फ़ोन बज रहा है, ध्यान दीजिए। सोहेल जी अगर जहाँ कहीं हैं कृपया फ़ोन उठा लीजिए, बात कर लीजिए। प्लीज फॉर द कॉल। मिस्टर सोहेल जी आपका फ़ोन आया है, जल्दी से कॉल रिसीव करें। मिस्टर सोहेल जी आपका फ़ोन बज रहा है, प्लीज फॉर द कॉल।